मैं आपसे अपनी मम्मी के बारे में पूछना चाहती हूँ। पूछिए। मैम, उनको हमेशा सर्दी रहती है, कोई भी धूल वगैरह काम करती हैं उन्हें तुरंत सर्दी हो जाती है। उनकी उम्र क्या है? 38। ये जिसको भी होता है, एलर्जिकल अस्थमा कह लीजिए, एलर्जी कह लीजिए, ये यूनानी इलाज से जा सकता है। माजून आर केयर, आर फॉर राजस्थान। सुबह 1 चम्मच खाली पेट गर्म पानी से और रात को सोते समय भी गर्म पानी से दें। खट्टी चीज़ें और ठंडी चीज़ें बिल्कुल छोड़ दें 5-6 महीने के लिए, और वो भी दवा लेते रहे जो लेना चाहें आप साथ में, लेकिन ये अपने सिस्टम से काम करती है।